जी दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। मैं बाबर जहूर आपके साथ। अच्छा, आज हमारा टॉपिक वही है, ओपन सोर्स समिट के हवाले से। तो आज मैंने रिक्वेस्ट की बारकान साहब को, जो मेरे साथ मौजूद हैं, चेयरमैन पाशा, और सलीम रफीक साहब को, कि आए और ज़रा डिस्कस करते हैं कि हम ओपन सोर्स समिट में क्या करने जा रहे हैं। कुछ थोड़ा सा ज़रूरी है कि हमें समझना कि इस समिट में हम करने क्या जा रहे हैं। बहुत से लोगों का क्वेश्चन आता है कि जी ओपन सोर्स है क्या चीज़, ये बड़ा इम्पॉर्टेंट है। तो इंशाल्लाह ये सारा कुछ कवर होगा समिट में, लेकिन हम थोड़ा सा बरकान साहब से भी पूछते हैं कि उनके क्या ख्यालात हैं ओपन सोर्स के हवाले से। बरकान साहब, मैं चाह रहा था कि आप माशाल्लाह इतने अरसे से काम कर रहे हैं ओपन सोर्स टेक्नोलॉजीज पे, भी आपने काफी काम किया, आपकी जो कंपनी है बेस्ट टेक सॉल्यूशंस वो इसी तरह कुछ काम कर रही है, तो आपका क्या ख्याल है, आप कहाँ देखते हैं ओपन सोर्स को? I think right now in the world wherever technology deployments are being done, ओपन सोर्स की तरफ दुनिया में इस वक्त स्पेशली बहुत ज़्यादा रुझान है, स्पेशली जब से डाटा के इश्यूज और कोड के इश्यूज यूएस में और यूरोप में प्राइवेसी के इश्यूज हो रहे हैं। तो ओपन सोर्स टेक्नोलॉजी जिसपे गवर्नमेंट वाइज डिफरेंट जो कंट्रीज हैं दे आर मोर फोकस्ड के वो उसको यूज करके कुछ बनाना चाह रही है। जिस तरह फॉर एग्जाम्पल ERPs हैं आपकी, आपकी डिफरेंट टेक्नोलॉजीज हैं, उनको आइडियली अगर ओपन सोर्स टेक्नोलॉजीज, वैसे तो अगर ओपन सोर्स टेक्नोलॉजीज या ओपन सोर्स सॉल्यूशन हमारे पास ना होते तो आजकल उन सारी चीज़ों को हमारे लिए उन कंट्रीज को जो अपने प्लेटफॉर्म्स या अपनी या इवन वो कंट्रीज जो मोबाइल फोन पर भी अपने एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम बनाना चाह रहे हैं उनके लिए बहुत इम्पॉसिबल होता। आई थिंक एज अ कंट्री एंड एज अ डिजिटल पॉलिसी पॉइंट ऑफ व्यू it is very very important that we make an effort as a country towards open source and also convert ourselves from a consuming open source country to a contributing open source country in the open source world and make an effort ke jahan bhi hamare government mein jahan bhi hamari local technology deploy ho rahi hai different companies mein usme open source ka jitna zyada se zyada component ho that is I think in the longer run it's much better for us from a maintainability point of view because the proprietary technology hai definitely there are many good proprietary technologies available in the market but open source in the long run from a maintaining point of view and from the community point of view is much better from for the government, for the people, and definitely for us as a nation to basically start contributing, kyunki main khud hi is humne pehle Drupal mein kaam kiya, fir humne OpenERP mein bhi kaam kiya, Sugar CRM mein hum bada kaam kar rahe the, so all of these things are good, inme humne kuch contribution ki as a company, ek do plugins modules wagera bana ke develop karne ki, but I think from our overall perspective on open source hum log contribute bahut kam kar rahe hain. So I think we should shift gears on that, and definitely Open Source Summit is again a good initiative in terms of giving that awareness to the people. Yeah, why is open source necessary for us, especially in the world of today, where government for security reasons wants our departments to deploy software locally in their own data warehouses because of data protection reasons and security reasons. So I think open source becomes much more relevant today, and I think the timing of this open source summit is also very relevant because of that same fact that increasing its awareness. So because the government is asking vendors to deploy software in Pakistan, in data centers in Pakistan, open source mein aisi koi cheez hi nahi hai. Open source mein aap ERP, Urdu dalna hai, kuch bhi dalna hai, Sugar CRM dalna hai. You can deploy it in any data center wherever you want. वो टेंशन ही कोई नहीं। अच्छा, मैं आपसे एक और क्वेश्चन करना चाह रहा हूँ, मुझे माइंड में आया। आपने एज अ करियर स्टार्ट किया था फ्रीलांसर। मैंने एज अ फ्रीलांसर एज अ मैंने उस वक्त आज से 8 साल पहले आई वाज वर्किंग ऑन उस वक्त एक ई-कॉमर्स सॉल्यूशन हो रहा था ओपन कार्ट हां काफी फेमस है। ओएस कॉमर्स पे मैं डेवलपर था ओएस कॉमर्स का, उसके अलावा मैंने शुगर सीएरएम में कंट्रीब्यूटर था, मैं .NET न्यू के कुत्ता था, किसी जमाने में सीएमएस होता था, yes. तो मैं .NET न्यू का डेवलपर था। तो मैंने अपना कैरियर जो था वो एज एन ओपन सोर्स डेवलपर
स्टार्ट किया और बाद में डेफिनेटली अलोंग द वे काफी ओपन सोर्स सॉल्यूशंस लाइक ऑरेंज सीआरएम, शुगर सीआरएम में फिर वापसी हुई, अदर एंटरप्राइज कंपनी, तो एंटरप्राइज सॉल्यूशन उसको हम बेचते रहे. तो यस, लॉट ऑफ ओपन सोर्स इन माय करियर. और फ्रॉम फ्रीलांसर टू योर ओन कंपनी, इसमें आपको कितनी हेल्प मिली इस ओपन सोर्स टेक्नोलॉजी से? मैं इन टर्म्स ऑफ बात करूं बिजनेस दुनिया से लाना, क्योंकि फ्रीलांसर के तौर पे आपको बाहर काम करना पड़ता है. I think one of the biggest advantage that open source has is that open source has a very high adoption. Whenever you, like for example, Drupal में जब हम काम कर रहे थे, Drupal Palm में जाता रहा, तो इतने ज़्यादा लोग उसको use कर रहे होते हैं कि काम की कमी तो आपको कभी problem नहीं होती. Definitely, I mean there is another track as well, like you become a Microsoft partner or you become an Oracle partner, these big giants partner, and then you उनके शोल्डर पे बैठ के आप दुनिया, बट डेफिनेटली इट हैज अ हाई कॉस्ट व्हिच यू कांट अफोर्ड एज अ फ्रीलांसर और अ स्मॉल कंपनी. कि आप हंड्रेड्स ऑफ थाउजेंड्स ऑफ डॉलर्स या थाउजेंड्स ऑफ डॉलर्स इनको दें टू बिकम अ पार्टनर एंड देन गो टू देयर कॉन्फ्रेंसेस. सो एंड यस, व्हेन यू गो टू अ प्रोप्राइटरी टेक्नोलॉजी देयर इज ऑलवेज लिमिटेड वर्क. सो ओपन सोर्स में काम करने का एज अ कंपनी सबसे बड़ा फायदा ये हुआ कि काम की कभी कमी नहीं होती थी. आपको बाहर से काम आता था, बाहर से काम आता था. अब डेफिनेटली थोड़ा वैसे ही वेब का स्पेस या वो चीजें चैलेंजिंग हो गई हैं, बट अब जरा आई थिंक हाई एंड चीजों की तरफ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस रोबोटिक्स में, आई मीन सॉल्यूशंस के अंदर आपके ओपन स्टैक, आपके इस तरह के ओपन सोर्स जरा हाई एंड सॉल्यूशन रादर देन दैट टिपिकल. क्योंकि हमारे जमाने में आई थिंक 10 साल तो वो एचआर का सॉल्यूशन आ गया, कोई सीआरएम का सॉल्यूशन आ गया, कोई ERP आ गई, तो वही चीजें होती थी. अब बट द डायनामिक्स आर चेंजिंग. अब शायद मैं समझता हूँ कि ओपन सोर्स टेक्नोलॉजीज में उस तरह काम पकड़ना, वेब में, ग्रुपल में काम पकड़ना है उस तरह मुश्किल है. सो लेकिन हाई एंड टेक्नोलॉजीज में, हाई एंड टेक्नोलॉजीज में डेफिनेटली, बिकॉज़ हूएवर इज गोइंग टुवर्ड्स द फोर्थ हायर एरिया, द फोर्थ इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन की जितनी भी एरियाज हैं, साइबर सिक्योरिटी है, आपकी मशीन लर्निंग है, उसमें जो आपकी ओपन सोर्स टेक्नोलॉजीज हैं उनमें जो लोग अभी से अपनी स्किल डेवलपमेंट करेंगे, क्योंकि ठीक है हम यहाँ पे थोड़ा सा पीछे हैं, बट वेस्टर्न गवर्नमेंट्स, यूरोपियन गवर्नमेंट्स जो दे आर वेरी मच अवेयर कि उन्होंने इस तरफ मूव करना है. तो द बिगेस्ट कंसीडरेशन इज डेफिनेटली गोइंग फॉर देम टू बी ओपन सोर्स. जब भी आप प्रोप्राइटरी सॉल्यूशंस की तरफ जाते हैं तो द कॉस्ट फैक्टर चेंजेस अ लॉट. और अब तो काफी लोग वो डिप्लॉयमेंट्स कर करके पुरानी सीख भी चुके हैं गवर्नमेंट्स. जो लोकल इको सिस्टम है, जो आपके इंजीनियर्स हैं, आपकी छोटी कंपनीज हैं या आपके एंटरप्रेन्योर्स हैं, उनको चांस भी तो मिलता है इससे. क्या ख्याल है आपका? क्योंकि आप पाशा में हैं माशाल्लाह एज अ चेयरपर्सन, तो अगर पाशा को उस हवाले से अगर आप देखें तो आपके पास भी तो बहुत से क्वेश्चन आते होंगे. नए स्टार्टअप्स आ रहे हैं, इनको आप कैसे ग्रो कर सकते हैं, इनको कैसे सपोर्ट कर सकते हैं? आई थिंक आपका क्वेश्चन मेनली यही है, राइट, कि स्मॉल कंपनीज के लिए क्या बेनिफिट है इसका? स्मॉल कंपनीज के लिए मेन बेनिफिट ये, देखें आप जब ओपन सोर्स में एक फार्मूला है जो मैं समझता हूँ इट्स सक्सेस की तरफ आपको लेके जा सकता है, वो ये फार्मूला है कि आप जिस भी ओपन सोर्स कम्युनिटी में जाए ना, आप लेट्स सपोज किसी कोई भी मशीन लर्निंग का सॉफ्टवेयर आप डालते हैं, तो आप ये करें कि आप उसके अंदर कॉन्ट्रीब्यूट करना शुरू करें. जिस तरह मैं उर्दू में फॉर एग्जाम्पल जाता हूँ, मैं कॉन्ट्रीब्यूट करना शुरू करता हूँ, मैं थोड़ी सी कॉन्ट्रीब्यूशन करूंगा, थोड़ा सा बेशक मैं छोटे छोटे प्रोजेक्ट्स भी उसके पकड़ना शुरू कर दूं, बट जो मेरी कॉन्ट्रीब्यूशन होगी दैट विल हाईलाइट मी इन द कम्युनिटी एंड दैट विल इन टर्न ब्रिंग मी द बिगेस्ट बिजनेस. यस. सो व्हेन यू वांट टू बी सक्सेसफुल इन अ इवन एज अ स्टार्टअप तो नहीं कहेंगे, स्मॉल सर्विस कंपनी आप होंगे. स्टार्टअप का तो हर कोई प्रोडक्ट होगा जिसको बेचेंगे, दे आर जस्ट द यूजर्स ऑफ टेक्नोलॉजी टू मेक दैट प्रोडक्ट. और मे बी ठीक है आपका कोई कंटेनर टाइप सोल्यूशन हो जो आप आपका टेक्नोलॉजी आप सेल कर रहे हो, तो दैट्स अनदर स्टोरी. बट इफ यू आर बेसिकली सेलिंग सर्विसेज, सो द बेस्ट वे इज कि आप उसकी कम्युनिटी में एज अ कंट्रीब्यूटर जाएं, अपने आप को एज एन अथॉरिटी एस्टैब्लिश करें, अपने ब्लॉग्स लिखें, आर्टिकल्स लिखें, एंड देन बेसिकली व्हाट विल हैपन इज दैट यू विल गेट अ बीहाइव रिस्पॉन्स. क्योंकि जो इनकी कम्युनिटीज हैं उनमें काम भी सबसे ज्यादा और इज्जत भी सबसे ज्यादा कंट्रीब्यूटर को मिलती है. यस यस, वन ऑफ द की रीजन. सही सही, जबरदस्त. तो मैं सर आपसे पूछना चाहूंगा, सलीम साहब से, आपका माशाल्लाह बड़ा रिच कैरियर. अच्छा बरकान सर, थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग अस. तो आप, मेरा ख्याल है आपने पहुंचना है, तो आप जाएं. थैंक यू वेरी मच. मैं सलीम साहब से डिस्कस करूंगा. थैंक यू. अल्लाह हाफिज़. अल्लाह हाफिज़.
तो मैं सर आपसे पूछना चाहूंगा थोड़ा सा कि आप क्या समझते हैं कि फ्यूचर क्या है आपका? माशाल्लाह बड़ा रिच कैरियर रहा पास्ट में, दुनिया में आपने काम किया और उसमें आपने बहुत सी चीजें देखी, माशाल्लाह सीनियर पोजीशंस पे आपने काम किया। हाउ डू यू फोरसी कि व्हाट इज द बेनिफिट फॉर अ स्मॉल कंपनी और अ मिड लेवल कंपनी और एज अ ऑर्गेनाइजेशन वेयर यू वर्क, मैं नाम नहीं लूंगा लेकिन बड़ी ऑर्गेनाइजेशन थी, उनको क्या बेनिफिट हो सकता है ओपन सोर्स से? देखिए ओपन सोर्स सबसे पहले तो ये है कि वेलकम एवरीवन जो भी हमें सुन रहे हैं, और मैं एक रिमाइंडर भी करना चाह रहा था कि हमारे ओपन सोर्स समिट, ओपन सोर्स का बहुत से लोगों की अवेयरनेस है, खास तौर पे जो टेक्निकली अवेयर लोग हैं और वो इस्तेमाल भी कर रहे हैं और उसकी लर्निंग भी कर रहे हैं, लेकिन ये कि एज अ रिमाइंडर हम ओपन सोर्स समिट करते हैं और उसमें यह है कि बहुत सारी चीज़ें जो पाकिस्तान के अंदर डेवलप हो रही हैं या डेवलपमेंट्स हो रही हैं ओपन सोर्स इकोसिस्टम के अंदर, तो उसको हम हाईलाइट करते हैं और ये एक इंटरेस्टिंग इवेंट है। तो पहले तो ये मैं सबको बताना चाह रहा था। दूसरा ये कि आपके सवाल के मुताबिक कि दुनिया में जो कंपनीज हैं जो जो काम कर रहे हैं उनको क्या एडवांटेज है, सबसे की चीज़ है कि ओपन सोर्स की एक बहुत बड़ी कम्युनिटी है जो कि एक हाई स्पीड पे ग्रो कर रही है। ग्रो कर रही है उसकी चंद वजूहत है, एक तो यह है कि सोर्स कोड अवेलेबल है तो लोग एक चीज़ को दोबारा दोबारा डेवलप नहीं करते, वो एक चीज़ डेवलप हुई हुई है उसी को आगे इस्तेमाल कर लेते, तो वी डोंट री इन्वेंट द व्हील, एक तो यह है। दूसरा यह है कि क्योंकि कम्युनिटी बड़ी है उसकी यूसेज ज़्यादा है, तो जो R&D इस लेवल पे हो रही है और कम्युनिटी लेवल पे हो रही है वो हमें और जगह से मुश्किल मिलती है। तो इसलिए कॉर्पोरेट वर्ल्ड के अंदर भी जो लीडिंग टेक्नोलॉजीज हैं वो आज के जमाने में ओपन आ रही है। ये उनके लिए कोई एग्जांपल सर आप अगर शेयर करना चाहें? एग्जांपल में मसलन आपके पास गूगल है, शायद गूगल है, गूगल टाइप की चीजें हैं आपके पास, जितनी भी आजकल की जो बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है उनका अगर आप देखेंगे वो किस प्लेटफॉर्म पे काम कर रहे हैं, किस प्लेटफॉर्म पे खड़े हैं, किस प्लेटफॉर्म पे बिजनेस उनका चल रहा है, तो वो सब ओपन है। यानी हम एक स्टेटिस्टिक्स देख रहे थे कि 78% दुनिया की कॉरपोरेट जो है वो ओपन सोर्स इस्तेमाल कर रही है। ये एक चीज इंडिकेट, बड़ी क्लियर इंडिकेटर है जो हमें बताता है कि क्यों सब लोग उस तरफ जा रहे हैं। उसकी वजह यही है कि एक तो ये कि सोर्स आपके पास है, R&D बहुत हुई हुई है और एवोल्यूशन उसका बड़ा तेज है। अच्छा, एक जो की एस्पेक्ट जो हमें और भी देखना है वो ये है कि जो टेक्नोलॉजीज इस्तेमाल की जा रही हैं वो नई चीज़ें हैं, नई टेक्नोलॉजीज पे नए टूल्स बन रहे हैं, नए टूल्स के साथ नए फंक्शन बनते हैं, नए फंक्शन के साथ बिजनेस बनते हैं, तो वो जो सारा एस्पेक्ट जो नया है वो हमें अलाउ करता है कि हम नए तरीके से विदाउट बाउंड्रीज हम सोचें, विदाउट बाउंड्रीज हम अपने स्कोप को एक्सपेंड करें, चाहे वो फंक्शनैलिटी का है, चाहे बिजनेस का है, चाहे स्पीड का है, चाहे डेटा का है। तो ये सब एस्पेक्ट्स जो है अब हम देखते हैं कि बिग डेटा इसमें बड़ा काम हो रहा है, ओपन हो रहा है, इसी तरह आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, इसमें लर्निंग है, इसमें प्रोसेसिंग है, तो एक ये एक बड़ा ट्रेंड है जो कि इस रेवोल्यूशन जो कि एक रेवोल्यूशन एक किस्म का ले आया है दुनिया में, और यहाँ पे अभी हमें उसको उस वेव जो है उसको राइट करना है। तो हमारा कोशिश यही है हमारी ओपन सोर्स फाउंडेशन में भी और दूसरी जगहों पे भी हम यही कहते हैं, इनकरेज कर रहे हैं कि इसको समझें और इसको इस्तेमाल करें और इस पे आके अपने जो आइडियाज हैं उसको लॉन्च करें, टूल्स को, इन टेक्नोलॉजीज को, उसको राइट करें। अच्छा, मैं सर एक क्वेश्चन आपसे भी करना चाहूंगा, मैंने बारकान साहब से जो पाशा के चेयरमैन से अभी किया था कि जो एंटरप्रेन्योर्स हैं, जो फ्रीलांसर्स हैं, वो क्या बेनिफिट उठा सकते हैं ओपन सोर्स टेक्नोलॉजी से? ये बड़ा स्ट्रेट फॉरवर्ड है। आई थिंक सबसे पहले तो ये है कि आपकी फील्ड के अंदर आपने देखना है कि ओपन में क्या चीज़ें अवेलेबल हैं, क्या डेवलपमेंट हो रही है, आपकी नीश क्या है, आप किस प्रोडक्ट पे या किस सर्विस पे या किस जगह पे आप अपनी स्टार्टअप करना चाह रहे हैं।
और उस पे फिर आप एक सोल्यूशन लेके आए। यहाँ पे एक बड़ा इंटरेस्टिंग एस्पेक्ट है कि हम क्रिएटिव हो सकते हैं। हम किसी ब्रांड नेम प्रोडक्ट को लेके ज्यादा क्रिएटिविटी हम नहीं कर सकते, वो हमारा करंट मसला शायद हल्का एक्सेस टू वो सोर्स कोड नहीं है। नहीं है, तो हमारे पास ये है कि एक सोर्स कोड का एक्सेस है, दूसरा ये कि इसके पास क्योंकि एक बड़ी कम्युनिटी है, हजारों लोग हैं, तो मुख्तलिफ आपको प्लगइन मिल जाएंगे। तो स्टार्टअप के लिए ये है कि उसकी कॉस्ट जो एक मेन चीज होती है, कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस जो है वो बड़ी कम मिनिमम होनी चाहिए, ठीक है, और ये करनी है क्योंकि अक्सर जो स्टार्टअप्स या नए बिजनेस से शुरू होते हैं वो एक जनरल फिगर है कि 4 out of every 5 businesses fail। 20% सक्सेस रेट है जी, 80% फेलियर है। उसकी वजह ये है कि वो होमवर्क नहीं हमने किया, हमने अपने आप को सस्टेनेबल कैसे करना है, कौन से टूल्स पे किस प्लेटफॉर्म पे हमने बिजनेस करना है, आज के प्लेटफॉर्म में कहाँ पे है जो आपको कॉस्ट सेविंग्स दे रहा है, तो वो हमने चीजें देखी है। और इनोवेशन का एस्पेक्ट भी है इसमें, एक्चुअली वो तो की है कि हम सॉल्यूशंस तो बहुत सारे हैं लेकिन आप क्या चीज उसमें ऐड कर रहे हैं, क्या आपका यूनिकनेस है उसमें, क्या फीचर्स उसमें डिफरेंट है, क्या डिफरेंट प्रोसेस है जो कि आपको एज देता है दूसरों को। ये क्रिएटिविटी बहुत लाजिम है कि हम उस पर अपने एनवायरमेंट के मुताबिक, अपनी नीड्स के मुताबिक जो प्रोडक्ट है या सर्विस है उसको हम यहाँ पे लेके। अच्छा, अब सर अगर हम बात करें ओपन सोर्स समिट जो हो रहा है 8 मार्च को, जो ओपन सोर्स फाउंडेशन कर रही है, ऑब्वियसली मैं भी उसका हिस्सा हूँ, आप माशाल्लाह चेयर कर रहे हैं, उसमें हम क्या समझते हैं, आप क्या समझते हैं कि क्या आप आउटकम लोगों को मिलेगा, कोई अगर उसको ज्वाइन करे तो उसको क्या फायदा है? ये एक इंटरेस्टिंग है कि ओपन सोर्स हमें रशिया में बहुत ज्यादा इवेंट्स करने चाहिए क्योंकि इसकी इम्पोर्टेंस इतनी ज्यादा है, लेकिन ये कि एक साल का एक बड़ा सिग्नेचर इवेंट है ओपन सोर्स फाउंडेशन का, और इस पे इंडस्ट्री के मुख्तलिफ पहलू को रिप्रेजेंट करते हुए लीडर्स आएंगे, थॉट प्रोसेस के लीडर्स, थॉट के लीडर्स आएंगे, एकेडमिया के अंदर से, इंडस्ट्री के अंदर से लीडिंग जो थॉट प्रोसेस है वो हमें देखने को मिलेगा, और वो सब ओपन सोर्स के फ्रेमवर्क के अंदर। तो ये एक बड़ा इंटरेस्टिंग एस्पेक्ट है कि ये सब नॉलेज बेस हमें इतना आसानी से एक पॉइंट पे नहीं मिलता, तो ये हमारी कोशिश है कि हम इस समिट को सब ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिशियल बनाएं पार्टिसिपेंट्स के लिए और वो लोग जो इसको फॉलो कर रहे हैं, जो देख रहे हैं, और इंशाल्लाह इसमें लाइव इसकी कवरेज भी कवरेज होगी, टेक टॉक्स जो हो रही है उनकी लाइव कवरेज होगी, तो इसको जो लोग नहीं पार्टिसिपेट कर सकते, मौजूद नहीं हो सकते फिजिकली, वो ऑनलाइन देख सकते हैं, वर्चुअली देख सकते हैं। चलिए, ये जबरदस्त हो गया। और आपने जैसे कहा कि मैं एक और क्वेश्चन करना चाहूंगा कि आपके ख्याल में इज दिस आल्सो अ नेटवर्किंग इवेंट जहां पे इंडस्ट्री एकेडमिया का लिंकेज डेवलप हो, जहां पे स्टार्टअप्स का मेंटोर्स के साथ लिंकेज डेवलप हो, जहां पे छोटी कंपनियां या सर्विस प्रोवाइडर्स या फिर बड़ी ऑर्गेनाइजेशंस के एग्जीक्यूटिव्स होंगे, वो आपस में एक दूसरे से मिलेंगे, इज दैट लाइक दैट? आई थिंक ये तो एक गिवन है, दिस इज पार्ट ऑफ द गेम कि आप जब इस तरह के इवेंट पे जाएंगे तो आपको हर किस्म के लोग आएंगे। मेरे ख्याल में ये तकरीबन 400-500 लोग होंगे वहाँ पे जो कि पार्टिसिपेट कर रहे हैं, जो स्पीकर्स हैं और जो टेक टॉक्स दे रहे हो तो लीडिंग के इंडस्ट्री के लीडिंग एक्सपर्ट्स हैं, तो उनके साथ नेटवर्किंग करना तो एक बहुत ही एडवांटेजेस है कि आप आपके पास वो एक थॉट लीडर आपके पास होगा, आप उसके साथ आपका एक्सेस होगा, और सिर्फ एक्सेस नहीं कि हम अक्सर शर्मा जाते हैं, हमारे बेशतर लोग, मैं भी इसी तरह था, हम शाय अवे कर देते थे कि लोगों किसी को पार्ट एक्सचेंज करना या उसको कॉल कर देना, फॉलो अप करना, आपसे मुलाकात हुई, अच्छा हुआ, बात हुई, तो बातों से फिर आपके पास अपॉर्चुनिटीज निकलती हैं, तो और सीखता भी है कि आज हम एक जगह बात कर रहे थे कि हम जब इस पब्लिक प्लेटफॉर्म में जाते हैं और लोग उस पर कॉमेंट्स करते हैं तो वहाँ से हो सकता है 80% कॉमेंट्स ऐसी ही हो, लेकिन उसमें से 20% तो निकल सकता है जो कि जैसे आप सीख सकते हैं, जिसको आप सोच सकते हैं, उसके बारे में आप आइडियाज निकाल सकते हैं। तो ये ऐसे फोरम्स के अंदर आना
और अपनी कॉन्टेक्ट अपने नेटवर्क को एक्सपेंड करना और सीखना और परहैप्स सिखाना, अगर आपके पास ऐसा अच्छा आइडिया या अच्छा नॉलेज है तो आप वहीं पे आप डिस्कर्स भी कर और शायद अपनी ही चीजों को मार्केट भी कर सकते हैं आप लोगों से मिलकर कि मैं ये काम कर रहा हूँ, इस काम का ये बेनिफिट है, मैं आपको ये सर्विसेज प्रोवाइड कर सकता हूँ या कर सकती हूँ, ऐसे ही है सर? बिल्कुल, यही तो एक आपके पास एक्सचेंज का पॉसिबिलिटी बनती है कि आप अपने कॉन्टेक्ट एक्सचेंज करें और आप डिस्कशन को फॉलो अप करें उसके बाद कि आपको इंटरेस्टिंग लोग नजर आएंगे और आपके पास आइडियाज भी आएंगे कि मेरा बिजनेस इस तरह चल रहा है या मेरी सर्विस इस तरह है और मैं उसको कैसे कर सकता हूँ, फलानी जगह से मैंने ये देखा इस तरह दुनिया में हो रहा है तो मैं इस तरह उसको आगे ले जा सकता हूँ। अच्छा, मैं उन सबको जो जो इंशाल्लाह इसमें आएंगे स्टार्टअप जो चला रहे हैं, ये जो कंपनी स्मॉल कंपनीज के हैं, मैं उनसे जरूर कहूंगा कि जो जिन लोगों से आपको मिलने के लिए शायद कई दिन लगेंगे, आप बड़ी आसानी से उनको मिल सकते हैं, लेकिन आपके पास 30 सेकंड्स का टाइम होता है कभी भी किसी आइडिया को पिच करने का, इससे ज्यादा टाइम नहीं होना चाहिए। अगर आपका आइडिया इतना जानदार है कि आप उस 30 सेकंड में पिच कर सकते हैं किसी को, तो यू विल गेट अ टाइम फ्रॉम अदर पर्सन और पार्टी ताकि वो आपको टाइम दें और फिर उसको फॉलो अप करें। तो खैर, ये वन ऑफ द की इवेंट है अल्हम्दुलिल्लाह ओपन सोर्स फाउंडेशन का, जिसमें हम नॉलेज शेयरिंग की भी बात करेंगे, इंशाल्लाह हम नेटवर्किंग की भी बात करेंगे, बहुत से लाइक माइंडेड लोग भी आएंगे, इंडस्ट्री एकेडेमिया से लोग आएंगे जो एक दूसरे से मुलाकात करके शेयर ऑफ आइडियाज करेंगे, ये सारा कुछ इंशाल्लाह होगा। और जो आप नई चीज सीखना चाहते हैं वो आप सीख सकते हैं। अच्छा, हमने आज तक इस इवेंट के ऊपर कभी पैसे नहीं रखे, ऐसा नहीं है कि इस इवेंट पे पैसे नहीं कमाए जा सकते, कमाए जा सकते हैं, लेकिन हमने ये आइडिया रखा है, या कमाने का वर्ड मैं नहीं यूज करूंगा, पैसे बिल्कुल लोग दे के आने के लिए चाहेंगे कि इवेंट इस तरह के अटेंड करें, लेकिन हमारा आइडिया ये है कि अगर किसी की दस्तरस नहीं है वो टिकट्स खरीदने की या किसी के पास वो फाइनेंशियल सपोर्ट नहीं है तो वो इसको फ्रीली ज्वाइन करे, और ज्वाइन करने के बाद इंशाल्लाह इससे जो लर्निंग वो हासिल करना चाहते हैं, जो कनेक्टिविटी करना चाहते हैं, किसी से मिलना चाहते हैं, तो वो सारा कुछ कर सके। दैट इज वन ऑफ द रीजन। अच्छा, मैं एक और चीज यहाँ पे ऐड करूंगा, ओपन सोर्स फाउंडेशन बनाने से पहले हमने ये जो आइडिया है ओपन सोर्स की जो तशहीर है, इससे पहले हमने ओपन सोर्स ट्रेनिंग्स का आगाज किया था, और मैं खुद, मेरा नाम आपको पता है बाबर जहूर, अलहम्दुलिल्लाह मैंने खुद उर्दू सीबीटीज का कॉन्सेप्ट पाकिस्तान में 2008 में कामरान साहब के साथ मिलके इसको स्टार्ट किया था। कामरान साहब ने 2006 में वीडियो ट्रेनिंग स्टार्ट की थी, जिसको हम अक्सर स्क्रीन कास्टिंग कहते हैं, या आप समझें कि आपका स्क्रीन के ऊपर जो काम कर रहे हैं वो आप शेयर करते हैं, तो उसकी अलहम्दुलिल्लाह वीडियो ट्रेनिंग्स उर्दू में अवेलेबल हैं और वो काम रुका नहीं है, वो काम ऑलरेडी चल रहा है। और हमारी कोशिश ये है कि इस तरह का काम करने वाले लोग इस प्लेटफॉर्म पे आए, हमारे साथ मिलकर काम करें, और जहां तक ये इंफॉर्मेशन नहीं पहुंचाई जा रही या उनके पास कोई रिसोर्सेज की कमी है, उनके पास नॉलेज है, तो हम उसको इस्तेमाल करते हुए, इस प्लेटफॉर्म को इस्तेमाल करते हुए ये सारा कुछ करें। पहले ये दो लोग काम करते थे, अल्लाह के फजल करम से हमने इस नीयत से ओपन सोर्स फाउंडेशन स्टार्ट की और ये सबमिट्स करते हैं कि वो 200 से 100 और 100 से 1000 हों, और जब 1000 लोग नॉलेज शेयर करेंगे, उनके अंदर लालच नहीं होगी, सिर्फ अल्लाह ताला की खुशनुदी के लिए ये काम करेंगे, मुल्क की बेहतरी के लिए काम करेंगे, तो इंशाल्लाह हम बहुत आगे जाएंगे। और आखिर में एक चीज कहना चाहूंगा बिल्कुल, क्योंकि एंड करते हैं सेशन को, कि दूसरों की भलाई में अपनी भलाई तलाश करें। ये मेरे मेंटोर हैं डॉक्टर सैयद इकबाल, जो हमारे पहले चेयरमैन है ओपन सोर्स फाउंडेशन ऑफ पाकिस्तान के, उन्होंने ये बात मुझे कही थी कि बाबर, दूसरों की भलाई में अपनी भलाई तलाश करो, तुम्हारी भलाई इंशाल्लाह जरूर होगी, जब दूसरों को फायदा होगा तो तुम्हें भी फायदा होगा। तो ये कॉन्सेप्ट अल्हम्दुलिल्लाह ऐसा ही है कि हम ओपन सोर्स से सारों का फायदा करना चाह रहे हैं, दूसरों का फायदा करना चाह रहे हैं, इस मुल्क का फायदा करना चाह रहे हैं। और जी सर, आप कुछ कहना चाह रहे हैं? मैं थोड़ा सा इसमें ऐड करूंगा कि हम ओपन सोर्स की बात करते हैं, थोड़ा सा हट के जो आप बात कर रहे थे उसको थोड़ा सा आपको थॉट प्रोसेस को चेंज कर दिया मैंने, लेकिन ये कि हम ओपन सोर्स की जब बात करते हैं तो मुख्तलिफ लेवल्स की है, इसमें आपकी हार्डवेयर की लेवल है, इसमें आपके प्लेटफॉर्म की लेवल है, प्लेटफॉर्म के अंदर भी हम देखते हैं कि हम एप्लीकेशंस की प्लेटफॉर्म की बात कर रहे हैं या हम पूरे सिस्टम के प्लेटफॉर्म की बात कर रहे हैं, हम यानी कि इस फंक्शनल अगर उसमें देखते हैं तो फिर भी तो ये बड़ा अच्छा मौका है कि हम ऐसे इन सब पूरे इकोसिस्टम ओपन सोर्स इकोसिस्टम को आके हम देखें और प्रैक्टिकली मुख्तलिफ लोगों को देखिए जिन्होंने मुख्तलिफ प्रोडक्ट्स या सर्विसेज बनाई।
अच्छा, एक तो ये है, दूसरा ये कि एक चीज मैं ये कहना चाह रहा था कि हम क्योंकि एक ओपन सोर्स फाउंडेशन है, तो हमारा एक ये भी बनता है, एक किस्म की हमारी ड्यूटी बनती है कि जिनको सपोर्ट की जरूरत है वो भी यहाँ आए हमारे पास, हमसे रेफर करें, हमारी वेबसाइट है, हमारी ईमेल्स हैं, फोन्स हैं, उससे रब्ता करें, फेसबुक पे हैं हम, तो इससे सोशल मीडिया से हमें सपोर्ट, हमें वो कॉन्टेक्ट करें और हमसे गाइडेंस भी ले सकते हैं। तो जहाँ पे जो लोग थोड़ा सवालिया निशान होगा या जहाँ पे कुछ को इंफॉर्मेशन चाहिए तो वो भी हम अपनी बड़ी आराम से दे सकते हैं, इसको यहाँ पे हेल्प कर सकते हैं, गाइड कर सकते हैं। तो चले, मेरा ख्याल है सर हम इंशाल्लाह इसको क्लोज करते हैं, और ये सेशन मेरा ख्याल है थोड़ा सा इन्फॉर्मेटिव होगा सबके लिए, हम क्या करने जा रहे हैं। खैर, हमने उस पर ज्यादा बात नहीं की, लेकिन एटलीस्ट ये बात की है जिस तरह बरकान साहब ने कहा था कि क्या बेनिफिट्स हो सकते हैं यूजिंग ओपन सोर्स टेक्नोलॉजीज, और मैंने थोड़ा सा कोशिश की कि एक्सप्लेन करूं कि हमारी अल्हम्दुलिल्लाह पोर्टल्स हैं जहां पे ट्रेनिंग्स पड़ी हुई हैं, और सर ने जिस तरह एक्सप्लेन किया कि एक छोटी कंपनी को, स्टार्टअप को, एक बड़ी ऑर्गेनाइजेशन को, सबको क्या फायदा हो सकता है। तो 8 मार्च 2018 को बहरिया यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद कैंपस पाकिस्तान में इंशाल्लाह सुबह 9:30 बजे से ये शाम तक समिट रहेगा, और इस समिट में बहुत से स्पीकर्स आ रहे हैं, तो आपसे दोबारा रिक्वेस्ट है कि आप हमें ज्वाइन करें, लेकिन ज्वाइन करने के लिए जरूरी है कि आप रजिस्टर हों। तो रजिस्ट्रेशन का जो लिंक है वो मैं आपके साथ इधर शेयर कर देता हूँ, और उसको अगर आप देख लें, उस पर रजिस्टर कर लें, और जो भी टॉक्स हैं उन टॉक्स से कोई आप सिलेक्ट करना चाहते हैं, आई मीन टू से टेक टॉक्स, तो आप उसके लिए भी अपने आप को रजिस्टर कर सकते हैं। खैर, मैं आपके साथ यहाँ पे लिंक शेयर कर रहा हूँ हमारे रजिस्ट्रेशन पेज का, तो मेरा ख्याल है कि आप इसको ना इसको रजिस्टर करें यहाँ, और इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होगी। सो सर, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, आपने भी बिजी स्केड्यूल से टाइम निकाला, आप काफी मसरूफ हैं, बरकान साहब भी काफी मसरूफ हैं, लेकिन उन्होंने भी टाइम दिया, तो आई होप कि आप लोग इंशाल्लाह जरूर आएंगे, और अपने जो भी लोग हैं उनको अगर मेंटोर बनाना चाहते हैं किन्हीं को, किसी को जो जो यहाँ स्पीकर्स हैं, तो आप उनसे मिलके ये सारा प्रोसेस कर सकते हैं। सो इंशाल्लाह मिलते हैं फिर, थैंक यू वेरी मच, अल्लाह हाफिज़।